नमस्ते टू एवरीवन। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी नेचर ऑफ फंडामेंटल राइट्स। नेचर ऑफ फंडामेंटल राइट्स में पहला पॉइंट है कि फंडामेंटल राइट हमें प्रोटेक्शन देते हैं प्राइमरीली अगेंस्ट द स्टेट, नॉट अगेंस्ट द प्राइवेट इंडिविजुअल, बट एक्सेप्ट इन केस ऑफ राइट्स ऑफ अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, अनटचेबिलिटी एंड राइट टू लाइफ। यानी कि अगर राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन की बात आ जाए, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन की बात आ जाए, एक्सप्लॉयटेशन या अनटचेबिलिटी या लाइफ, तो इसमें स्टेट प्लस ये इंडिविजुअल के अगेंस्ट आपको बचाता है। और सेकंड पॉइंट जो हमें देखना है वो ये है कि फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं वो एब्सोल्यूट नहीं होते हैं, दे आर ऑलवेज कमिंग विद सम रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस। थैंक यू एवरीवन।